आज हम सिखाएंगे डोर ऑन ऑफ एलम सर्किट। ट्रांजिस्टर BT139 मिडिल पॉइंट के साथ बैटरी से कनेक्ट करेंगे और इस तरह बाजार और LED लाइट को इस तरह कनेक्ट करेंगे। कनेक्ट करने के बाद इस तरह हम दोनों को सोल्ड कर लेंगे और बैटरी पॉजिटिव के साथ सोल्ड कर लेंगे। सोल्ड करने के बाद रेड स्विच लेंगे और रेड स्विच को इस तरह कनेक्ट कर लेंगे। कनेक्ट करने के बाद एक स्विच बिठाएंगे यहाँ पर, तो हमारा सर्किट रेडी हो गया। और इस तरह डोर के साथ लगा देंगे और यहाँ बैटरी लगा देंगे और सर्किट रेडी हो गया। इस तरह कोई भी सर्किट बना सकता है, वेरी इजी और सिंपल।